हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग। मैं प्रथमेश इतापे, आप देख रहे हैं प्रथमेश इतापे चैनल। हम करने वाले एयरपॉड्स 148। अब जो इसे इग्नोर करना, 141 है। ये हमें रॉन्ग प्रोडक्ट रिसीव हुआ है बोट की तरफ से, पर हमें इसे अनबॉक्सिंग करने करेंगे क्योंकि हमारे पास सिर्फ बॉक्स गलत आया है पर कंपोनेंट सही आए हुए हैं। तो चलिए हम करते अनबॉक्स। इस बॉक्स को इग्नोर करना। हमको कंपोनेंट से मतलब है। ये जो 141 से जो है सिमिलर ही दिखता है 148। आप देख सकते हो यहाँ पर, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ बोर्ड का। अब जो है हम दिखाएंगे, ये देख सकते हो टाइप सी कोड है। अब जो है कुछ ऐसे एयरपॉड्स जो आते हैं। अब जो देख सकते हो इधर ये जो ब्लिंक कर रही है लाइट। चलिए हम इसकी थोड़ी स्पेसिफिकेशन जान लेते और इसके बॉक्स में क्या मिला है वो पहले देख लेते। इसे थोड़ा अलग रखते हैं और इसमें क्या मिला है वो देख लेते। जो पहले जैसे आप देख सकते हो, इसमें मिले कुछ जो कान में लगाने की बड्स को जो लगाते, और इसमें एक USB टू टाइप सी केबल। थोड़ा इसे भी साइड में रखते और ये वाली कंपोनेंट को देखते हैं हम। चलो इसे भी ओपन कर लेंगे हम। अब ये जो है कुछ कागज पत्रे मिले, जो रेडमी बिफोर यूज कुछ लिखा है, और 1 ईयर वारंटी कार्ड मिला है। अब जो आप बोलोगे 148 का डब्बा है, पर ये देख सकते हो FAQ कार्ड नंबर 148। आप देख सकते हो मैं गलत नहीं बोल रहा था, और कुछ ऐसा दिया है इन्होंने। अब जो हम ये दिखा देते हैं, ये देख सकते हो एयरपॉड्स 148 जस्ट प्ले, और इतना बड़ा दिया हुआ है। पर सिंपल से आप इसे पढ़ सकते हो, आपको कुछ समझ ना आए तो। ये इन्होंने बताया जो LED वगैरह 3 सेकंड से एक्टिव हो जाता है वॉइस असिस्टेंस। पावर ऑन कैसे होता है, मैनुअल पावर ऑफ कैसे होता है, यहाँ पर दिया हुआ है। और इन्होंने कुछ चेंजिंग नॉर्मल केस वगैरह ऐसा कुछ बताया हुआ है, इसकी कोई हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है। लास्ट में आता है कुछ गाइड फिर से। ये बहुत बड़ा दिया है इन्होंने, तो हम इसे रख देते हैं। हमारा मेन कंपोनेंट यही देख लेंगे आप, ये देख सकते हो ये आ चुका है फ्लैशलाइट, और ये आप ऐसे दोनों यूज़ कर सकते हो। और इसका बैकअप जो है ना, वो जी ये आता है बैकअप कम से कम 30 आवर के प्लस ही आता है। 30 आवर तक बैकअप देता है ये, 30 आवर के प्लस ही बोल रहा हूँ मैं। आप तो यूज़ कर सकते हो अच्छे से। और सब्सक्राइब करना मत भूलना, ऐसे न्यू वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है और आप सब्सक्राइब नहीं करते। और लाइक करना मत भूलना, उससे मुझे एक मोटिवेशन मिलता है। सब्सक्राइब करने से आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम। तो सब्सक्राइब करना मत भूलना।